हाय दोस्तों, मैं अजीत जोशी रेड बॉय फाउंडेशन की तरफ से आपसे एक छोटी सी गुजारिश करना चाहूँगा। गर्मियों का मौसम है और जानवरों को भी इंसानों की तरह भूख और प्यास लगती है। तो आइए रेड बॉय फाउंडेशन के साथ मिलकर थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा खाना इन जानवरों के लिए रखकर इन्हें एक नया जीवन दान देते हैं, ताकि ये इस गर्मी के अंदर सर्वाइव कर सकें। और छोटी सी पहल बड़ा फर्क, रेड बॉय फाउंडेशन के साथ जुड़िए और नेक काम करिए। और रेड बॉय फाउंडेशन बहुत ही अच्छा काम कर रही है, आप भी इसका हिस्सा बने और इसी तरह समाज सेवा करें। थैंक यू।